अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, खबरदान में खुश आमदीद और मैं हूँ एहसान इकबाल। नाजरीन, सोशल मीडिया या किसी और ज़राए से आप तक ये खबर ज़रूर पहुँची होगी कि अमेरिका की रियासत न्यू जर्सी के एक सुपर स्टोर ने 56 लाख रुपए की ग़िज़ाई चीज़ों को उठा बाहर फेंका है। क्या किसी का छींक मारना इतना ही ख़तरनाक है? इसके पीछे असल कहानी क्या थी, आए हम आपको बताते हैं। मज़ीद आगे बढ़ने से पहले गुजारिश है, हमारे चैनल खबरदान को सब्सक्राइब कर लें और साथ लगे बेल के निशान को ज़रूर दबा दें ताकि आइंदा आने वाली वीडियोज़ सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, कोरोना वायरस से सबसे ज़्यादा मुतासरा मुल्क अमेरिका की रियासत न्यू जर्सी के एक सुपर स्टोर को तकरीबन 56 लाख रुपए की सब्जियों, गोश्त, बेकरी के सामान समेत दीगर ग़िज़ाई चीज़ों को उस वक्त फेंकना पड़ा जब उनके करीब एक खातून ने खांसी की और छींक मार दी। अमेरिका की मुतअद्दिद रियासतों में पहले ही कोरोना वायरस से निपटने के लिए जुज़वी लॉकडाउन जारी है और घर के सिर्फ एक ही फर्द को ज़रूरी अशिया लाने की इजाज़त दी गई है। अमेरिका में इस वक्त तेज़ी से कोरोना के नए केसेस सामने आ रहे हैं और 27 मार्च की सुबह तक वहाँ मरीज़ों की तादाद 86,000 तक जा पहुँची थी और हलाकतों की तादाद भी 1200 तक जा पहुंची है। नाज़रीन, ख्याल किया जा रहा है कि अमेरिका में हलाकतों की तादाद भी दुनिया में सबसे ज़्यादा होगी क्योंकि वहां हलाकतें भी तेज़ी से बढ़ रही हैं और कोरोना के तेज़ी से फैलने की वजह से इंतज़ामिया और कारोबारी इदारों ने पहले ही हिफाजती इंतज़ामात को सख्त कर रखा है। और जिस सुपर स्टोर ने खातून के खांसने और छींकने के बाद ग़िज़ाई चीज़ों को फेंका, उस स्टोर ने भी हिफाजती इंतज़ामात के तहत लोगों को एक दूसरे से फासला रखने के इंतज़ामात भी कर रखे थे। अमेरिकी अखबार वाशिंगटन पोस्ट के मुताबिक अमेरिकी रियासत पेंसिल्वानिया और न्यू जर्सी में मुतअद्दिद सुपर स्टोर्स रखने वाले स्टोर चीन ने अपनी फेसबुक पोस्ट पर बताया कि एक खातून ने उनके एक स्टोर के ग़िज़ाई किल्लत वाले एरिया में खांसी की, जिसके बाद उन्हें एहतियात के तौर पर तमाम ग़िज़ाई चीज़ें स्टोर से बाहर करना पड़ी। गैरिटी सुपरमार्केट की जानिब से फेसबुक पोस्ट में बताया गया कि ये वाज़ेह नहीं है कि खातून ने मजाक में स्टोर की ग़िज़ाई चीज़ों वाले हिस्से में खांसी की या उन्हें वाकई कोई बीमारी या मसला लाहिक था। ताहम खातून के खांसने और छींकने के बाद स्टोर के अमले ने शेल्फ में मौजूद सारी सब्जियों, गोश्त और बेकरी के खाने की चीज़ों समेत तमाम चीज़ों को स्टोर से बाहर कर दिया। स्टोर इंतज़ामिया ने बताया कि वो पहले से ही कोरोना वायरस की वजह से मसाइल और ग़िज़ाई किल्लत का सामना कर रहे हैं। ताहम इसके बावजूद उन्होंने छींक या खांसी से मुतासिर तमाम ग़िज़ाई चीज़ों को बाहर कर दिया है। स्टोर इंतज़ामिया का कहना था कि वो किसी तरह का कोई रिस्क नहीं लेना चाहते थे, इसलिए उन्होंने एहतियाती तदाबीर के पेश नज़र तमाम ग़िज़ाई अशिया जो कि तकरीबन 56 लाख रुपए मालियत की थीं, उन्हें स्टोर से बाहर कर दिया और उनकी फ़रोख्त बंद कर दी है। स्टोर इंतज़ामिया का कहना था कि खातून की जानिब से खांसने और छींकने की बात से मकामी पुलिस को आगाह कर दिया गया है, जिसके बाद खातून के तिब्बी मुआयने का इंतज़ाम भी किया जा रहा है। वाशिंगटन पोस्ट के मुताबिक मज़कूरा वाक़या न्यू जर्सी के शहर होनर टाउनशिप के एक स्टोर में पेश है, जहां पहले ही मुलाजिमीन और सारिफीन को एक दूसरे से दूर रहने की हिदायत की गई थी। दूसरी जानिब होनर टाउनशिप पुलिस ने भी वाक़े की तस्दीक की और बताया कि खातून का कोरोना का टेस्ट किया जाएगा, जबकि उनकी ज़हनी हालत जांचने के इंतज़ामात भी किए जा रहे थे। ख्याल रहे कि 27 मार्च की सुबह तक दुनिया भर में कोरोना वायरस के मरीजों की तादाद बढ़कर 5,32,000 से ज़ायद हो चुकी थी और सिर्फ 15 घंटों में दुनिया भर से 50,000 से ज़ायद नए केसेस सामने आए। इसी तरह नाज़रीन, 27 मार्च की सुबह तक दुनिया भर में कोरोना वायरस की वजह से हलाक होने वाले अफराद की तादाद बढ़कर 24,000 से ज़ायद हो चुकी थी और वबा के पेश नज़र दर्जनों ममालिक में जुज़वी या मुकम्मल लॉकडाउन नाफिज है। नाज़रीन, हमें उम्मीद है कि आपको हमारी ये वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। मज़ीद वीडियोज़ के लिए हमारे चैनल खबरदान को सब्सक्राइब करें और साथ लगे बेल के निशान को ज़रूर दबा दें। अगर फेसबुक पर आप हमें देख रहे हैं तो हमारे पेज खबरदान को फॉलो करें ताकि आइंदा आने वाली वीडियोज़ सबसे पहले आपको मिल सकें। खुदा हाफिज़।